सब्सक्राइब करें मोहम्मद आतिफ अंसारी चैनल को, बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अंदर अपडेट के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बात करने वाले कैमरे बैग के बारे में। जो एक्टिव फॉक्स की कंपनी की तरफ से आता है, कैसी इस बैग की क्वालिटी, कितनी इसमें जेब्स हैं, कितने इसका एग्जैक्ट प्राइस है, इसी के बारे में वीडियो में बात करने वाले। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज करेंगे कैमरा बैग की अनबॉक्सिंग आपके सामने। चलिए फ्लिपकार्ट का पैकेट ले आते हैं। चलिए दोस्तों ये आ चुका है पैकेट, देख सकते हैं आप। सामने की तरफ आपको बिल और नेम एड्रेस मिल जाता है। चलिए बैक साइड देख सकते हैं आप, ऐसे मिल जाता है। दोस्तों ऊपर की तरफ देख सकते हैं फ्लिपकार्ट ने ऊपर लेटर लिख के दे रखा है, ऊपर ज़रूर पढ़ें जब इस बैग को एक्सेप्ट करें घर पे। देख सकते हैं लिखा हुआ मिल जाता है, प्लीज़ डू नॉट एक्सेप्ट दिस बैग इफ़ डिजिट स्ट्रिप इज़ मिसिंग एनी फोर साइड ऑफ द बैग। दोस्तों इस पैकेट को कट कर लेते हैं। आ गई है कैंची। चलिए दोस्तों इधर से हमें कट करना है, या कट करना शुरू कर चुके हैं, देख सकते हैं दोस्त। ये हमारा यहाँ आखिरी कट है। चलिए दोस्तों ये आ गया पैकेट के अंदर एक और पैकेट को बाहर निकाल लेते हैं, इसे रखते हैं साइड। देख सकते हैं सामने की तरफ ये मिल चुका है कैमरा बैग। एक्टिव फॉक्स की ब्रांडिंग देख सकते हैं हर तरफ है। ये आपको पैकेट पे ना मिले तो वापस रिटर्न कर दे, और इस पर एक QR कोड भी दिया जाएगा, वो स्कैन कर ले, तब पता चल जाएगा कोई ओरिजिनल है या नकली। ऑनलाइन में फ्रॉड बहुत होते हैं तो चेक करके ले। चलिए दोस्तों इस स्टिकर को कट कर देते हैं। ये आगे कैंची, यहाँ से कट करना आराम से, ध्यान से। ये हमारा कट हो चुका है। बैग को निकाल लेते हैं इस पैकेट में से बाहर। चलिए दोस्तों बैग बाहर आ चुका है, पैकेट को रखते हैं साइड। देख सकते हैं सामने की तरफ एक और ब्रांडिंग मिल जाती है एक्टिव फॉक्स की, और कुछ सामने की तरफ डिटेलिंग दी गई है। ये कैमरा बैग बहुत अच्छी प्रीमियम लुकिंग दे रहा है, जैसे बहुत महंगा बैग हो। ये एक्टिव फॉक्स का बहुत अच्छा बैग निकला है, देख सकते हैं आप। यहाँ 2 कार्ड दिए गए हैं, पे कुछ डिटेलिंग होगी। हाँ देख सकते हैं आप, वीडियो पॉज करके आप पढ़ सकते हैं दोनों कार्ड को। और देख सकते हैं पीछे की तरफ है बिलिंग। इस कार्ड पे प्राइस लिखे हुए हैं 1699। इसके एक्सेक्ट प्राइस नहीं, वीडियो के एंड में बताऊंगा क्या है इसका एक्सेक्ट प्राइस। ये जो सामने ब्रांडिंग दे रखी है एक्टिव फॉक्स की, बहुत अच्छी तरीके से दी है। ये आपकी बेल्ट जो छोटी बड़ी हो जाती है, बहुत अच्छे कपड़े में है ये। आप इस बेल्ट को निकाल भी सकते हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। ये रहा, इसे नीचे की तरफ प्रेस करना है, ये ऐसे निकल जाएगी, देख सकते हैं दोस्तों। अब आपको लगाना है तो नीचे की तरफ दोबारा प्रेस करें और इसे ऐसे ही लगा दें, ऐसे लग जाएगी। देख सकते हैं हम, बहुत बड़ी बेल्ट दी गई है। ये स्टेबल कर देगा, छोटी करनी है या बड़ी करनी है बेल्ट को। देख सकते हैं कुछ ऐसे तरीके से, इस तरीके से छोटी हो जाएगी। और ये बहुत अच्छा हैंडल दिया है पकड़ने के लिए, बहुत अच्छा प्रीमियम लुक दे रहा है ये। एक इसमें 4 जेब मैं दिखा देता हूँ। पहली जेब ये रही है, इसकी चेन खोल लेते हैं। आप इसमें चार्जर केबल वगैरह रख सकते हैं। इसकी दूसरी जेब भी दिखा देता हूँ, ये रही दूसरी जेब। इसमें भी बहुत सारा सामान आ सकता है, चार्जर केबल वगैरह। की चैन भी बहुत अच्छी काम करती है, आपके सामने दिखा देता हूँ। देखो मैंने 5-6 बार आपके सामने भी ट्राई करी है चैन को, कुछ ख़राब ही नहीं आई है। सामने की तरफ पैक कर लेते हैं, जो मेन चैन है वो खोल लेते हैं। इसमें हमें कैमरा लेंस रखना है, ये खोल रहे हैं हम चैन, देख सकते हैं आप। ये कुछ इस तरीके से खुलेगी, आराम से खोल लें, चैन ख़राब ना हो जाए। वैसे तो ख़राब होएगी नहीं, कंपनी का बैग है। जो लेफ़्ट साइड पॉकेट दी गई है इसमें, उसमें आप मेमोरी कार्ड वगैरह रख सकते हैं। जो राइट साइड दी गई है बड़ी सी, उसमें बैटरी वगैरह रख सकते हैं। नीचे की तरफ 2 कंपार्टमेंट मिल जाते हैं, एक लेंस रखने के लिए, एक कैमरा रखने के लिए। की तरफ लेफ्ट साइड दिया गया है वो लेंस रखने के लिए दिया गया है, और राइट साइड जो दिया गया है वो कैमरा रखने के लिए दिया गया है। बैग में पीछे की तरफ एक जेब दी गई है जिसमें बहुत सारा सामान कैरी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों चैन को बंद कर देते हैं।
ये ऐसे चैन बंद करनी है, देख सकते हैं आप। इसका बहुत अच्छा रैक्सिन है, प्रीमियम लुकिंग देता है, देख सकते हैं बहुत अच्छा रैक्सिन है, बहुत अच्छा हैंडल है इसका। और इसका जो प्राइस है एग्जैक्ट वो 1000 रुपये है, मुझे मिला जो फ्लिपकार्ट से। ये कैमरा बैग मुझे बहुत अच्छा लगा है एकिट फॉक का, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को करना सब्सक्राइब। बाय बाय, टेक केयर।